हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन आई एम हियर विथ द न्यू वीडियो। बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स ने मुझे यहाँ व्हाट्सएप पे कांटेक्ट किया है कि कंस्ट्रक्शन के जो वीडियोस है वो हिंदी में बनाएं। सो मैं यहाँ से जो अभी वीडियोस बना रहा हूँ वो हिंदी और इंग्लिश कॉम्बिनेशन पे रहेंगे। तो मैंने अभी डिसाइड किया है कि कंस्ट्रक्शन स्टेप बाय स्टेप वीडियोस बनाऊँगा, फ्रॉम अर्थवर्क से लेके बिल्डिंग फिनिशिंग तक। तो ये वीडियो में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जो मैंने प्रीवियस वीडियोस बनाए हैं, इम्पोर्टेंट बिल्डिंग प्रोसीजर, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स ऑफ बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन और प्लानिंग और डिज़ाइन रिलेटेड, आप वीडियो को देख लें। आगे वाले वीडियोस में आपको समझने में आसानी होगी। नेक्स्ट वीडियोस में हम अर्थवर्क एक्सकवेशन से स्टार्ट करेंगे और टिल बिल्डिंग फिनिशिंग तक जो भी प्रोसीजर आएगा स्टेप्स बाय स्टेप्स मैं आपको बताते जाऊंगा। और आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि आप मेरे वीडियोस को फॉलो करें। और आप इंजीनियर हो या डिप्लोमा इंजीनियर हो या डिज़ाइनर हो, जो भी हो, या आप हो या एक कॉमन मैन हो, आपको ये वीडियोस देखने से आपको बिल्डिंग नॉलेज मिलेगी और आपको कंस्ट्रक्ट करने में आसानी होगी। और मेरे जो दोस्त सिविल इंजीनियर फ्रेशर्स हैं उनके लिए भी ये वीडियोस फॉलो करने से मे बी दे गेट एक्सपीरियंस थ्रू माई वीडियोस। So please follow the videos and subscribe my channel and like the videos. Thank you guys.